सबसे सुंदर देश अगर इस दुनिया में कोई है तो वो भारत देश है। भगवान ने जब इस दुनिया को बनाया होगा तो सारी चीजें, संपन्न देश अगर कोई बनाया तो भारत देश को बनाया। जहाँ नदियां भी हैं, पहाड़ भी हैं, झरने भी हैं, जंगल भी हैं, मिनरल्स भी हैं, मेहनती लोग भी हैं, ट्रॉपिकल क्लाइमेट भी है, सर्दी भी है, गर्मी भी है, बारिश भी है, ठंड भी है, सब कुछ है। फिर भी भारत देश क्यों पीछे है? यही तो मैं सवाल पूछ रहा हूँ। भारत देश इसलिए पीछे है क्योंकि हमारे नेताओं ने इस देश को 75 सालों तक पीछे रखा।